Hello, namaste everybody. I am heading out in a bit and I just thought to experiment क्योंकि मैंने बहुत सारे ब्यूटी ब्लॉगर्स को करते हुए देखा है एंड कटरीना कैफ को करते हुए देखा है. बेसिकली कटरीना से ही ये वायरल ट्रेंड स्टार्ट हुआ to fill a bowl with icy water and dip your face in it for a few seconds. मैं वो ट्राई करना चाहती हूँ and I just want to see how my face looks after that. पॉसिबल हुआ तो मैं दिखाऊंगी वरना मैं आफ्टर इफेक्ट्स तो ज़रूर दिखाऊंगी. सो आई विल कैच अप विद यू इन अ बिट. ट्रेंड द बोल इज रेडी. My face feels numb right now, but I feel so much fresh. I feel like my eyes have opened. Although अभी 12 बज रहे हैं, but ऐसा लग रहा है कि like उस तरह का एक वेकअप फॉर्मूला है. Now I'll go on with my skincare, जो मैंने आपको पिछले वीडियो में दिखाया था. ना मेरा कॉल स्पीड रखना नहीं तो धो निकल जाता है. बोट में भी बोट में. चलो गाड़ी की सर्विसिंग हो गई. टायर हो गया. ये कितने का है? So we're returning from बंजारा मार्केट. It was so hot कि मतलब कैमरा तो निकाल ही नहीं पाई और दोनों बेबीज़ ने बहुत तंग करा हुआ था. दोनों गर्मी में बहुत परेशान हो रहे थे एंड आई एम टायर्ड AF. मतलब अभी आँख बंद हो रही है और भूख बहुत तेज़ लगी है. सो कैन ड्रोव ऑल द वे फ्रॉम नोएडा, वो भी अकेले, टू बंजारा मार्केट. एंड सो हाउ वाज योर एक्सपीरियंस? बताइए क्या आपका एक्सपीरियंस कैसा था अकेले नोएडा से बंजारा तक ड्राइव करने का? मुझे भूख लगी है, भूख. We both are dying out of hunger. With a very hungry stomach and extremely tired body, we finally reached Saibaha for dinner. Din. As you can see, I'm carrying Zain's bag. Ada is carrying Zain. We shall see you inside. Also, guys, traveling with the baby means you have to keep everything handy. See where I hang my burp cloth. I mean, not that I usually hang it here, पर अभी आज hang कर रखा है. Your clothes are here. So tired. Look at the rain, guys. And I just went down and I got wet. बहुत सालों बाद से drenched wet, soaking. Now I'm gonna go and take a shower and then I'll spend some time with Zain. Hey guys, I'm back doing a little grocery shopping. मैं almond milk got over, तो almond milk ले रही हूँ और dog food का section ढूंढ रही हूँ. अभी तक नहीं मिला मुझे. And I'm always in a rush, as you all know. ये बहुत बड़ा स्टोर है. मैंने उनसे पूछा भी था पर मुझे समझ नहीं आया. चलो देखते हैं. ये बहुत ही रेयर सा नज़ारा होता है ऐसे
जब men of the house are in the kitchen. Very lucky are the girls जिनके husbands को cook करना बहुत पसंद है. अच्छा ये तो होता है पुलिस का खड़ी. Having my breakfast at 1. This is babe who keeps me so busy. And I hate these domestic sounds. Right? Pressure cooker की सीटी. Oh my babu. No. I don't know. थोड़ा सा moody हो रहा है. He just woke up and he was alone. Like I was just sitting outside and having my protein oats और ये अकेला उठ गया था. And you hear Vaheguru in the background. I love Vaheguru. I love this music. We all love an empty gym room, right? Like the studio room. I love it. Obviously, कोई देख नहीं रहा होता. You feel so much less conscious. And yeah, love these cute socks. Bought it off of Myntra. These are Nike socks. And काफ़ी टाइम से ढूंढ रही थी मैं एक काफ लेंथ की सॉक्स. काफ से थोड़ा सा नीचे है, बट या. सो यस, डूइंग माई हैमीज एंड glutes today, and I'll try and record. हाँ जी, तो मैं जिम से निकल चुकी हूँ और आज मैं शेड्स लाना भूल गई. एंड आई कैन लाइक barely open my eyes right now. I did hamstrings and glutes and boy, I'm like dead right now. तो आई स्टार्टेड विद लाइक अ ट्रेडिशनल बारबेल डेडलिफ्ट. तो डेडलिफ्ट में पहले तो मैं डंबल से ही कर रही थी. अगर मैंने आपको पिछले व्लॉग में बताया, मतलब आई थिंक आई हैव टोल्ड यू इन वन ऑफ माई प्रीवियस व्लॉग्स. और इस बार मैंने वेट थोड़ा सा हैवी कर लिया अपने हिसाब से. आई मीन अकॉर्डिंग टू व्हाट आई एम लिफ्टिंग राइट नाउ. मैंने 60 kgs की डेडलिफ्ट करी है और मतलब मैं मैक्स टू मैक्स 30 kgs 35 kgs तक की कर रही थी. और आज मैंने 60 kgs में 10 reps निकाल लिए थोड़ा रुक के, बिकॉज आई डिड नॉट वांट टू पुश माई सेल्फ टू मच कि वो मतलब हार्म करे. प्रोग्रेस से ज़्यादा हार्म नहीं होनी चाहिए, जितना हो सके अभी. तो कहने का मेरा मतलब ये है, मतलब एक तो मैंने डेफिनेटली आपको अपनी जिम की थोड़ी प्रोग्रेस बताई. उसके अलावा मेरा ये भी मतलब है कि हर एक की बॉडी अलग होती है. मतलब हम लोग बहुत जल्दी लोगों से इन्फ्लुएंस हो जाती हैं. मैं तो बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होती हूँ. वेन एवर आई लुक एट एन इन्फ्लुएंसर आई ईदर गेट लाइक ओवर मोटिवेटेड, विच इज़ ऑल्सो नॉट वेरी हेल्दी. इंस्पायर होना और मोटिवेटेड रहना बहुत अच्छी बात है, पर ओवर मोटिवेटेड होना और मतलब किसी से बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस होना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है, जो कि मैं बहुत बार हो जाती हूँ. और मैं थोड़ा सा अपने आप को ज़्यादा पुश करती हूँ या वो चीज़ें करती हूँ जो मेरे लिए ठीक नहीं है बहुत बार. जैसे आई थिंक 60 kg इज स्टिल फाइन, क्योंकि ठीक है मैं पहले बहुत ज़्यादा हैवी लिफ्ट कर लेती थी, पर इससे ज़्यादा आई डोंट थिंक. मतलब अगर किसी वन ऑफ द इन्फ्लुएंसर्स और वन ऑफ माई फ्रेंड्स ऐसी लिफ्टिंग मोर देन लाइक 80 kgs और वो मैं अपने आप पे ले लूँ कि आई कैन ऑल्सो डू इट. देन so like right now my situation is very different from others.
और मतलब इसीलिए मेरी प्रोग्रेस रेट बहुत लोगों से बहुत डिफर करेगी. और इफ़ यू आर वन ऑफ if you're somebody who also who's going through a postpartum phase, या जैसे अभी डिलीवरी दी है या आप प्रेग्नेंट हो एंड यू कैन नॉट वेट टू डिलीवर योर बेबी एंड आप भी ऐसे वर्कआउट करना चाहते हो, तो भी मैं ये बोलना चाहती हूँ दैट आवर बॉडीज़ आर वेरी डिफरेंट. आई मीन आई यूज्ड टू लिफ्ट अर्लियर, तो इसीलिए मैं थोड़ा मतलब आई नो व्हाट टू डू. पॉस्चर ठीक रखना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है. और अगर आप भी ऐसे हो जो जिससे अभी बेबी डिलीवर करा है एंड यू ऑल्सो वांट टू स्टार्ट योर वर्कआउट जर्नी, देन आई सजेस्ट कि आप किसी ट्रेनर को कंसल्ट करो एंड आप अपने डॉक्टर से अच्छे से बात करो एंड जस्ट मेक श्योर व्हाटएवर यू आर डूइंग इज सेफ एंड ऑल्सो वर्क्स फॉर यू. बहुत लोगों को जिमिंग करनी बिल्कुल नहीं अच्छी लगती एंड आई अंडरस्टैंड दैट. आई हैव बीन देयर, बट या आई मीन my love for gymming it happened gradually, and it happened because of one of my first trainers, and also because of my husband who was back then my boyfriend. Yes, so क्योंकि मैं ड्राइव कर रही हूँ तो थोड़ा सा बात करने में फोकस करना डिफ़िकल्ट होता है और मैं इसीलिए कैमरे पे भी नहीं देख रही हूँ. So yes, that was my little ज्ञान for the day, and अब मैं जा रही हूँ घर and I cannot wait to see my little baby. I just discovered, आपने मेरी पहले की क्लिप देखी होगी कि वो क्राई फेस बना रहा है, बहुत ही अडोरेबल सा लग रहा है उसमें. I just discovered that he is also scared of the pressure cooker का whistle का sound, and when I was a kid even I used to get startled and I was also scared of the cooker whistles and also like the train horns, like वो जो रेलवे स्टेशन पे जो बहुत ही स्कैरी सा एक हॉर्न होता है इंजन का, उससे भी मैं बहुत ज़्यादा डरती थी, मुझे याद है. सो यस, और प्रेशर कुकर की तो आवाज़ ही ऐसी होती कि मतलब बच्चे एकदम से स्कैर्ड स्टार्टल और मतलब ऐसे स्कैर्ड हो सकते हैं. सो नो बिगी एंड या. और मैंने थोड़ी देर बाद भी ये भी नोटिस करा, जितनी बार प्रेशर कुकर की विसल बजी उतनी बार उसको रोना आया. सो यस, आई विल सी यू एट होम. So Karan made me such a yummy and healthy dinner, which I'm going to show you in a bit. बहुत टाइम से मेरा मन था कि एक प्रॉपर उस तरह का हेल्दी मील खाऊं जो मैं पहले बनाया करती थी. सो आई जस्ट शो यू. थैंक यू. सो दिस इज़ यम, सो गुड. ऑलराइट गाइस, आई एम मेसी अभी एंड आई एम वेरी स्लीपी एंड इस ब्लॉग को अब यहीं पे ख़त्म करते हैं एंड आई एम गोना सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग. प्लीज़ डू लाइक, share and subscribe. It will mean the world to me, and